আর্জিকরের ঘটনার পুনরাবৃত্তি হতে পারে বলে হুমকি কর্তব্যরত ডাক্তার এবং নার্সের অভিযোগের আঙুল রোগীর পরিবারের দিকে ঘটনাটি ঘটেছে শিলিগুড়ির বিধাননগর প্রাথমিক স্বাস্থ্য কেন্দ্রে জানা গিয়েছে শুক্রবার রাতে এক মহিলাকে অসুস্থ অবস্থায় বিধাননগর প্রাথমিক স্বাস্থ্য কেন্দ্রে ডাক্তার দেখানোর জন্য নিয়ে আসে তার পরিবারের লোকেরা সেই সময় বিধাননগর প্রাথমিক স্বাস্থ্য কেন্দ্রে কর্মরত ডাক্তার নবীন পাণ্ডে তার চিকিৎসা শুরু করেন চিকিৎসা চলাকালীন রোগীর পরিবারের লোকেদেরকে বাইরে বেরিয়ে যাওয়ার জন্য বলা হলেও রোগীর পরিবারের লোকেরা ক্ষিপ্ত হয়ে ওঠে ডাক্তার এবং নার্সের ওপর রোগীর পরিবারের লোকেরা হুমকি দেন আরজিকর হাসপাতালে যে ধরনের ঘটনা ঘটেছে সেটি এখানেও হয়ে যেতে পারে এমনই হুমকি দেওয়া হয় বলে অভিযোগ করেছেন ডাক্তার নবীন পান্ডে এর ফলে গোটা হাসপাতাল চত্বরে এই আতঙ্কের পরিবেশ তৈরি হয়েছে অবশেষে পরিস্থিতি নিয়ন্ত্রণে না এলে খবর দেওয়া হয় বিধাননগর থানার পুলিশকে পুলিশ খবর পেয়ে বিধাননগর প্রাথমিক স্বাস্থ্য কেন্দ্রে ছুটে আসে এবং রোগীর পরিবারের লোকদেরকে সেখান থেকে বের করে দেয় এই ঘটনার পরিপ্রেক্ষিতে শনিবার সকালে ব্যাপক উত্তেজনা তৈরি হয় স্বাস্থ্য পরিষেবা কেন্দ্রে सेफ्टी की बात करूँ तो कल ही की बात मैं बता रहा हूँ इंसिडेंट है कल रात को दस साढ़े दस के बीच की बात है कुछ पेशेंट आए थे हार्दिक घर से ना पेशेंट फीमेल थी उसको एब्डोमिनल पेन था गैस हुआ था पेशेंट के साथ चार लोग आए हुए थे हस्बैंड था और तीन लोग और थे तो एज ए रूल पेशेंट के साथ एक अटेंडेंट अलाउ करते हैं अंदर इमरजेंसी सर्विसेज में पेशेंट तो अकेला है नहीं बाकी तीन लोग को मैं बाहर बोला था रुकने के लिए सिस्टर इंजेक्शन दे रही थी तीन लोग आके जबरदस्ती सिस्टर के बगल में खड़े हो गए सिस्टर बोली बाहर जाने को तो उसके साथ बदतमीजी की है ना ये सब मोलेस्टेशन ही एक तरह का मेरे सामने मैं खड़ा था मैं उनको बोला क्या बाहर चलो मैं बोलने के बावजूद अंदर कैसे घुसे करके नहीं गलत है सिस्टर मतलब पेशेंट के साथ तो पार्टी है ना एक जन है दिल लोग को खड़ा होने का दरकार ही नहीं है तो उन्होंने बदतमीजी किया सिस्टर के साथ मेरे साथ और वहाँ एक ग्रुप डी स्टाफ था उसके साथ बदतमीजी किया और उन्होंने ये भी धमकी दिया कि कलकत्ता में हज़ार लोग जो आर मेडिकल कॉलेज में परसों पंद्रह अगस्त के दिन जो हुआ था ना कि हम लोग घुस के बवाल किए थे ऐसे ही हो जाएगा ऐसा धमकी दिया अस्पताल में कल आके वही पार्टी हो ठीक है और बोलते हैं अस्पताल का नियम आप लोग बनाया है क्या मतलब ये लोग ने नियम सिखाने की बात की और कल ये चीज़ हुआ है धमकी देना हाँ इस हालत में हम लोग काम कैसे करें कोई सेफ्टी के नाम पे है नहीं कब से बोला गया है इतना मीटिंग हुआ है कि एक सिक्योरिटी गार्ड देना चाहिए सीविक पुलिस देना चाहिए वो कुछ हुआ नहीं अच्छा कल के एक मैं दुर्घटना बोलते कि वो पेशेंट पार्टी ऑन ड्यूटी डॉक्टर सिसटर संगे दुरव्यवहार करें रात से ही लोकल पुलिस स्टेशन थे सहाजर जो इस जिनिस सल्व हो गए कोसुविधा तरह कि लोकल ना যেহেতু জিনিসটা সলভ হয়ে গেছে অসুবিধা কিছু হয়নি আমরা আর ফার্দার স্টেপ আর কিছু যাচ্ছি না কারণ আমাদেরকে পাবলিক সার্ভিস সব কিছু বজায় রাখতে হচ্ছে এর পরিস্থিতির মধ্যে আমরা সেগুলো সব কন্টিনিউ করে যাচ্ছি